अहले पाकिस्तान की जनूबी पंजाब के सैलाब मुतासिरीन की खिदमत का अमल जारी है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला कबूल फरमा। जी हमारे मोहतरम मौलाना मदनी साहब, क्या कर रहे हैं आप इस वक्त क्या हो रहा है ये? अल्हम्दुलिल्लाह, हमने मुतासिरीन सैलाब के लिए हम खाना पकाया उनको पहुंचाने का नाज़म बनाया है। आप इनको ही दे दें, आप ज़रा इस तरफ आएँ, मुझे बताएं कि क्या तरतीब है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये काम शुरू किया है। हमारे पकवान आ चुके हैं। अच्छा, ये इस वक्त हम 8 देगें हम बना रहे हैं। अच्छा, और ये चने वाला पुलाव है। अच्छा, चने वाला पुलाव है। चने वाला पुलाव है और शानदार ये पुलाव हमने तैयार करवाया है। कितनी देर में तैयार हो गया है? तकरीबन तैयार हो गया? तकरीबन ये तैयार हो चुकी हैं। अच्छा, तकरीबन तैयार हो चुका है। ये पैकिंग का अमल शुरू हो चुका है। अच्छा, माशाल्लाह। तो कितने बस्तियों से अफराद आ रहे हैं? ये तकरीबन कोई 30 बस्तियों से अफराद आ रहे हैं। 30 बस्तियों से अफराद आ रहे हैं। 30 बस्तियों से। ये 20 किलोमीटर एरिया हमने कवर किया है। 20 किलोमीटर, यानी ये कह रहे हैं कि 20 किलोमीटर के रेडियस में 25 बस्तियों से लोग आ रहे हैं। और आज हम तकरीबन कितने 100 अफराद, 200 अफराद के अंदर राशन बांटेंगे? खुश्क राशन और ये? जी, खुश्क राशन तो 200 अफराद तक के जो खाना है हमारा, ये तकरीबन कोई 1200 से ज़ायद अफराद तक खाना पहुँचेगा। माशाल्लाह, माशाल्लाह, माशाल्लाह। अच्छा, आपने ये जो डब्बा मुझे दिखाएं यार, ये कितने डब्बे आपने मंगवाए? क्या इरादा है, कितने डब्बे मंगवा चुके? ये डब्बे हम 4600 मंगवा चुके, 4600। यानी 4600 फैमिलीज तक आप ये अल्हम्दुलिल्लाह पक्का खाने की मुस्तकिल अमल जारी रहे। अच्छा, जो इदारे या जो हमारे साथ ख़ानदान, ये जो पाकिस्तान में रहने वाले हैं या जो बैरून पाकिस्तान रहने वाले हैं, अगर वो हमारे साथ खुश्क राशन में ज़्यादा हेल्प नहीं कर सकते, खैमा नहीं दे सकते, बड़ी मदद नहीं कर सकते, तो क्या वो इस खाने में मदद कर सकते हैं हमारी? बिल्कुल मदद कर सकते हैं। तो ये बहुत आसान है, इतना मुश्किल भी नहीं है इंशाअल्लाह। मुश्किल भी नहीं है ना? बिल्कुल। एक देग कितने की बन जाती है? अबू बकर मदनी साहब, अगर मोहतात अंदाजा लगा दिया, अच्छी वाली देग आपने चावल की बनाई, कितने तक की बन जाएगी? ये एक देग 6000 में इंशाअल्लाह तैयार हो जाएगी। और एक देग कितने अफराद तक इसका खाना? ये तकरीबन 60 अफराद इसका खाना खाएंगे। 60 अफराद अच्छे तरीके से पेट भर के खाना खा सकते हैं 6000 रुपए में। तो मेरे दोस्तों भाइयों, ये 6000 रुपए की एक देग है। 600 अफराद तक आपका ये खाना पहुंचेगा। और ये अच्छा है, ये खराब तो नहीं हो जाएगा? नहीं, बहुत खाना गर्म रहेगा। जी, गर्म रहेगा बिल्कुल। अच्छा, माशाल्लाह। तो ये देखें जी, मौलाना अबू बकर मदनी साहब हैं, ये नाजिम हैं, जामिया शरीफ मानकोट के उस्ताजुल हदीस हैं। आप समझेंगे कि कोई साथी खड़े हुए हैं। ये सब माशाल्लाह तलबा हैं, उलमा हैं। ये पीछे हमारे मौलाना बिलाल साहब जा रहे हैं। ये हमारे माशाल्लाह अबू बकर मदनी साहब हैं। ये मुझे भी पता चला कि ये भी उस्ताद हदीस है, मौलाना इस्माइल साहब माशाल्लाह पूरे काम की निगरानी कर रहे हैं। अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे। तो 25 बस्तियों से इलाका 20 किलोमीटर के रेडियस से लोग आ रहे हैं। और ये सब सैलाब मुतासिरीन है। सब सैलाब मुतासिरीन है। हमने पूरी सर्वे की है, घर घर जाकर तहकीक की है, पूरे मुस्तहिकीन हैं, इनमें कोई साहिब निसाब आदमी नहीं है। ये गरीब लोग हैं, मुस्तहिक लोग हैं, माज़ूरीन हैं, बेवाएं हैं, इसमें बड़ी तादाद बेवाओं की भी है। अच्छा, तो अभी आप पैक कर रहे हैं, तो यानी आपके पास उधर गोया के लोग आ रहे हैं, आप इस तरीके से पैक करके इसको थैली में पैक करेंगे? बहुत अच्छा है माशाल्लाह, जबरदस्त थैली में पैक हो रहा है भाई माशाल्लाह, शानदार अंदाज से, ताकि लोग आएंगे तो अपने घरों तक लेके जाएंगे इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, बहुत अच्छा, जबरदस्त। तो आप लोगों की हमें इदारा अल अशरफ ट्रस्ट का बड़ा अच्छा ताउन हासिल है। जामिया शरीफिया मानकोट कबीर वाला की तहसील में ये मदरसा है। देखिए जी, इनका लोडर रक्षा भी हमारी खिदमत पे है। और हमारा माशाल्लाह ये इनका डाला भी मौजूद है। मौलाना बिलाल साहब भी मौजूद हैं। मौलाना बिलाल साहब लिया के है ना आप, माशाल्लाह ये लिया के अतराफ़ के सब लोग खिदमत के लिए आए हुए हैं। खुद भी मुतासिरीन हैं और मुतासिरीन की खिदमत के लिए भी आए हुए हैं। अल्लाह ताला बहुत जज़ा खैर दे। बहुत शुक्रिया मौलाना अबू बकर मदनी साहब। अभी आपका इंटरव्यू लेता हूँ, ज़रा मुझे बताएंगे कि खुश्क राशन कैसे पैक हो रहा है, उसमें आप क्या कर रहे हैं?